अरे देखो दोस्तों, यहाँ पर कितने सारे बच्चे रो रहे हैं। अरे बेटा शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। अरे बेटा शांत हो जाओ। आप लोग क्यों रो रहे हैं? खिलौना चाहिए। अरे कितना सारा खिलौना तो आपके पास है। ये टूटा हुआ है। अरे देखो इस वाले बच्चे के पास कितना बढ़िया कार है। अरे बेटा पहिया टूटा हुआ है। अरे दिखाओ दिखाओ। अरे बाप रे, इस बच्चे की कार का तो पहिया टूटा हुआ है। अरे हाँ, खड़ी भी नहीं हो रही है, चल भी नहीं पा रही है ना ये। आप इसलिए रो रहे थे। अरे रे देखो दोस्तों, ये बच्चा कैसे रो रहा था, अपनी कार का पहिया टूटा हुआ है इसलिए। तो चलो उस वाली दुकान से आपको ये वाला खिलौना चाहिए ना? कार चाहिए आपको, रिमोट वाला? अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है, आपको दिलाएंगे। आपके पास पैसा है? पैसा नहीं है? अरे तो खिलौना कहाँ से मिलेगा बोलो? अरे देखो देखो देखो, सारे रोने लगे। अरे बेटा शांत हो जाओ, शांत हो जाओ यार, सब लोग रोने लग जाते हैं। देखो ये खिलौना लेने के लिए देखो कितने ज्यादा रो रहे हैं। चलो ठीक है, हम आपको दिला देंगे ना, हमारे पास पैसा है। ठीक है, आप रोना मत है ना अब। हाँ, इस कार को आप यहाँ पर रख कर बैठ जाइए, अभी दिलाएंगे ना। पहले इन बच्चों से पूछ लेते हैं ये भी क्यों रो रहे हैं। अरे आप क्यों रो रहे हैं बेटा? हमारा ट्रैक्टर पूरा बवाल हो चुका है। अरे टूट कर बवाल हो गया है। ओ माय गॉड, देखो दोस्तों इसका ट्रैक्टर तो सारा टूट टूट गया है। पहिया देखो इधर उधर सब निकल गया है। अरे रे, कुछ पहिया भी नहीं है। अरे बाप रे, देखो दोस्तों इस बच्चे का कितना बुरा हाल हुआ है ट्रैक्टर का। अरे आपको ट्रैक्टर चाहिए? अच्छा वाला? कहाँ पर मिलेगा ये? उस वाला दुकान पर? अरे देखो दोस्तों, ये दुकान तो बहुत बड़ा है। अरे रे, चलो ठीक है, आपको दिलाएंगे ना अच्छा वाला ट्रैक्टर। ओके, आप रोना मत है ना बेटा? ठीक है ठीक है, आप यहाँ पर रुको, हम इन वाले बच्चे से पूछते हैं। अरे बेटा आप क्यों रो रहे थे? हमारे आले प्लान उड़ नहीं पा रहा, देखो। अरे ये चलता है बस। अच्छा अच्छा, ये उड़ नहीं पा रहा। अरे माय गॉड, ये तो खराब हो गया है। हाँ देखो, ये चलता है बस। अच्छा चलता है, उड़ता नहीं है ना ये? इसकी पंखड़ी टूट गई, देखो। इसका पंखड़ी टूट गया है। अच्छा अच्छा, अरे इसको दूसरा वाला चाहिए। हाँ। ठीक है, इसको बंद करके रख लीजिएगा आप, है ना? बड़ा वाला एरोप्लेन दिलाएंगे आपको, उड़ने वाला, जो उड़ेगा स्यू एकदम से, है ना? ठीक है ठीक है। अरे ये बच्चा कहाँ छुप रहा है? अरे आप इसके अंदर क्यों छुप रहे हो? हमारे पास खिलौना नहीं है। आपके पास खिलौना नहीं है? हाँ। अरे रे देखो, ये तो टब के अंदर रो रहा था छिप कर, है ना? आपको खिलौना चाहिए? हाँ। अच्छा अच्छा, चलो तो आपको भी दिलाएंगे, है ना? हाँ। चलो सब बच्चों, चलो दुकान पर चलते हैं। अरे देखो देखो, ये लोग कहाँ गए हैं? अरे ये पेटी लेने के लिए गए हैं। हाँ। और एक बच्चा देखो वहां जा रहा है कितनी दूर। अरे आप वहां पर क्या करने गए हैं? पेटी लेने गए हैं? अरे देखो कितना बड़ा पेटी लेकर आया है। ओ माय गॉड, देखो वाला बच्चा भी देखो वहां पर बड़ा वाला क्रेट लेने के लिए गया है। और देखो ये वाले बच्चे के पास तो टब है, इसलिए ये तो कहीं भी रवि नहीं गया। ठीक है, आप इसके अंदर लोगे खिलौना? हाँ। अच्छा, इसको रख लीजिए आप। हाँ ठीक है ठीक है। देखो देखो, अरे ये दो पेटी कौन लेकर आया है? हम अरे दो क्यों लेकर आए हैं? हमेशा दरी आते हैं। ओ अच्छा, चेंज किया है आपने। अच्छा ठीक है, देखो दोस्तों इसने बड़ा वाला पेटी ले लिया, छोटा वाला को वहाँ पर फेंक आया है। अरे इसके अंदर तो बहुत सारा खिलौना आएगा ना? हाँ। अच्छा ठीक है ठीक है। सबसे पहले कौन सा वाला बच्चा खिलौना लेगा? अरे देखो सारे बच्चे सबसे पहले लेने के लिए बोल रहे हैं और आप नहीं बोल रहे हैं। हम बड़े हैं। आप बड़े हो? हाँ। आपको पता है लास्ट में मिलेगा आपको तो, है ना? हाँ। अच्छा ठीक है, चलिए आपको बाद में दिलाएंगे। नहीं पहुंचे, हम छोटा है। अरे हाँ देखो दोस्तों, ये वाला बच्चा सबसे छोटा है, तो ठीक है सबसे पहले हम इसी को दिलाएंगे। आप दोनों बच्चे बैठ जाइए। हाँ, अरे अरे रुको रुको, अरे रुको बेटा, रुको, आप रुको। आप ऐसे ही जा रहे हो बिना बताए? अपना नाम बताइए पहले सब बच्चों को। कपिल? अरे वाह, कपिल नाम है आपका? अच्छा अच्छा, हमें तो बताया नहीं था आपने, आप तो ऐसे ही आ गए। बच्चों से इंट्रोडक्शन तो कर लिया करो थोड़ा बहुत, है ना? अरे ये क्या लिया है आपने? अरे बताते नहीं हो आप, बता दीजिए करो। सुपर कार है ना? इनका बटन भी हटाओ। अरे रिमोट में बटन है ये रहा। चालू करने का? ये रहा। अरे दिखाओ दिखाओ कहाँ पर है। हाँ, ये रहा। ओ वाह, देखो गाड़ी तो चालू हो चुकी है। अरे देखो देखो चलने लगी है। ओ माय गॉड, देखो कितना दूर चला गया है, वहाँ पर दीवार में ठोक रहे हो। आप ठीक से चलाओ, अरे पीछे नहीं आगे की तरफ चलाइए। ये देखो, वाह, अरे अरे कितना स्पीड से चल रही है ना ये देखो दोस्तों कितना बढ़िया कार है। वाह, अच्छा पहिया भी मुड़ता है इसका, देखो अगला वाला पहिया मुड़ रहा है। वाह, चलिए ठीक है, इसको बंद करके रख लीजिए ना। एक बार और चलाएंगे आप?
अरे अरे बंदर आ गया, अरे बंदर आ गया। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ये बंदर हमारा खिलौना लेकर चला जाता अभी, है ना। ओ शिट, कहाँ पर गया है ये बंदर? अरे छिपा हुआ है क्या? नहीं, भाग गया भाग गया भाग गया। चलो चलो, भाग गया बंदर, भाग गया। अरे अभी तो हमारा ये खिलौना लेकर चला जाता ना। हाँ, इसको इधर रख दीजिए उठा करके। हाँ, बहुत बढ़िया। अरे बंदर बहुत शैतान है रे, यहाँ पर तो हमारा खिलौना लेकर जाता है इतना महंगा वाला। चलिए, अब किसको दिलाएंगे हम लोग? आपको। अरे बेटा, सब लोग इधर की तरफ बैठ जाइए घूमकर। सब लोग इधर बैठ जाइए बेटा। हेलो हेलो गाइस, सारे के सारे बच्चे इधर की तरफ घूमकर बैठ जाएंगे ना। ठीक है, सबसे पहले हमने उस वाले बच्चे को दिलाया था, अभी हम इस वाले बच्चे को दिलाएंगे, है ना। हाँ, फिर इनको ठीक है, फिर से आपको, है ना। ओके ओके, ठीक है, आप बैठ जाओ बेटा। हाँ, आपका नाम क्या है बेटा? निर्भय। ओह वाह, सो स्वीट नेम। कम कम, दुकान के अंदर चलते हैं, आइए आइए। ये देखो दोस्तों, ये बच्चा खिलौना लेने के लिए दुकान पर आ गया है, लेकिन ये क्या चूज़ करेगा हमको भी नहीं पता। कौन सा वाला खिलौना लेगा ये भी नहीं पता। अरे ये नहीं लीजिए, अरे ये नहीं लीजिए यार, बहुत सारे वो टॉयस हैं। गुड़िया लीजिए आप, बढ़िया वाली गुड़िया। और हाँ, कैप्टन अमेरिका और डायनासोर, ऐसे ऐसे खिलौने लीजिए आप। अरे बाप रे, हेलीकॉप्टर लिया हो। ओहो, ये देखो दोस्तों, इसने तो हेलीकॉप्टर ले लिया है। और देखो, एक यहाँ पर बेबी भी लिया है। और देखो ये क्या, परी रानी। अरे बाप रे, देखो दोस्तों, कितना बढ़िया बढ़िया खिलौना ले लिया है। चलो हम इनको चलाकर देखेंगे ना। ओके ओके, चलिए सबसे पहले किसको अरे बेबी, वाह, ये तो हंस रहे हैं। अरे इनका टोपा ऊपर ऊपर कीजिए ना, टोपा। हाँ देखिए, टोपा नीचे आ गया था। अरे वाह, कितना बढ़िया बच्चा है देखो। और ये तो हंस रहा है। अरे यहाँ पर दबाने से ही हंसता है। देखो, शांत हो गया। ओह, हंसने लगा है, वाह। चलिए, इसको एक तरफ रख लीजिए अपनी पेटी के अंदर, है ना। हाँ, और दूसरा वाला खिलौना कौन सा है? अरे बाप रे, हेलीकॉप्टर। वाह, देखो कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर है ना। अरे बाप रे, चलो इसको चलाकर दिखाइए हमें। ओ ये देखो, ओ माय गॉड, देखो देखो, अरे परी रानी में ठुक गया है। ओ देखो, वाह, ये देखो, अभी ये घूमेगा, है ना। हाँ देखो दोस्तों, अभी हेलीकॉप्टर घूमेगा ये। ओ माय गॉड, अरे ये उड़ेगा तो नहीं ना। अरे अरे देखो देखो, कितना स्पीड से गोल गोल घूम रहा है। ओ माय गॉड, वाह, कितना बढ़िया है देखो दोस्तों। चलिए, इसको बंद करके रख लीजिए ना। हाँ ठीक है ठीक है, इसको बंद करके रखेंगे और उसके बाद हम परी रानी को चला कर देखेंगे, है ना। ओके, रख लीजिए इसको पेटी के अंदर। बहुत बढ़िया। चलिए, अब हम किसको चलाएंगे? परी रानी को। अरे परी रानी क्या करती हैं ये? नाचती हैं। अरे बाप रे, देखो गोल गोल। अरे पीछे क्यों हट रही हैं आप? आगे की तरफ चलिए ना परी रानी। ओहो, ये तो बैरी पो कर रही है ना। अरे देखो, वापसी जाती हैं तो पीछे की तरफ। अरे जल्दी से हमें कुछ करके दिखाइए। ओ ये तो गोल गोल घूम रही हैं। ओह माय गॉड, देखो दोस्तों, वाह। अरे हाँ, एक परी भी और है ना। हाँ, इसका सेल नहीं है, इसको यहीं पर रख दीजिए। हाँ, ये देखो दोस्तों, दो परी हैं हमारे पास तो यहाँ पर। वाह, कितना बढ़िया बढ़िया परी है ना, बहुत बढ़िया। चलिए, इनको रख लेते हैं ना। ओके, इसके अंदर सेल डाल लेना अपने घर ले जाकर इसको, ना। ठीक है, आपके पास तो दो परी हो जाएगा। ओके, चलो अब किस वाले बच्चे को दिलाएंगे हम? आपको। अरे बेटा, आपका नाम क्या है? पुष्कर। आ जाओ पुष्कर, चलो दुकान पर चलते हैं, आपके लिए भी खिलौना लेने हैं ना। अरे देखो दोस्तों, क्या ले रहे हैं आप? कंटेनर। इतना बड़ा वाला। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, देखो दोस्तों, कितना बड़ा कंटेनर ले रहा है। अरे आप इसका क्या करेंगे इतने बड़े का? इसके अंदर बहुत सारा खिलौना भरेंगे आप। अरे देखो देखो, दुकान के अंदर चला रहा है। और देखो, ये खिलौना कलेक्ट कर रहा है। अरे इसके अंदर दुकान से खिलौना खरीद के रखेंगे आप। इसमें तो बहुत सारा खिलौना आ जाएगा ना। अच्छा ठीक है, जल्दी जल्दी भर के। खरगोश नहीं आ रहा है। अरे कोई बात नहीं, तो ऊपर बैठ कर चला जाएगा ना। और देखो, ये क्या है? कछुआ। अरे कछुआ तो इसके अंदर आ गया है। वाह, अरे हम लोग रेस कराएंगे ना इनमें। ठीक है, चलो जल्दी से हम लोग इनकी रेस देखेंगे करा के, कौन जीतेगा कौन हारेगा, है ना। ओके, ओ ये क्या है? डॉग है। और इसके मुंह में तो बॉल फंसा हुआ है ना। अरे ठीक है, इनको भी रख लीजिए ना। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। और देखो दोस्तों, अरे बंदर मामा, ओ माय गॉड, देखो दो बंदर मामा भी इसने। अरे इसके अंदर तो बहुत सारा खिलौना आ गया है ना। ठीक है, चलिए इनको लेकर चलते हैं हम लोग, है ना। ओके ओके,
देखो कंटेनर लेकर जा रहा है खिलौना को भरकर। कितना बड़ा कंटेनर। अरे खरगोश गिर गया है। अब नहीं गिरेगा। अभी नहीं गिरेगा ना। ओके ओके, चलिए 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 चलिए। ये देखिए दोस्तों, ओह माय गॉड, कितना बड़ा बड़ा पहिया है इसका। तो खरगोश देखो ऊपर बैठ कर जा रहा है। अरे एरोप्लेन आ गया था रास्ते में तो। अरे एरोप्लेन हट जाइए आप। अरे तोता है आगे। तोता को तो हटा कर निकालो ना ठीक से, एक्सीडेंट ना कर देना आप। हाँ ठीक है, चलिए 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 चलिए। अरे देखो दोस्तों, वाह, ओह माय गॉड, गिटार कितना बढ़िया है ना। अभी सही लेंगे हम। इसको लेंगे आप। हाँ। अरे इसमें तो गाना बजाना होता है। हाँ। अरे देखो एक पेड़ भी ले लिया है ये। चलिए चलिए चलिए, सबको चलाकर देखेंगे हम लोग, तो बहुत मजा आने वाला है। और लेंगे आप। हाँ। अरे इतना सारा देखो सामान लेने के बाद भी बच्चा बोल रहा है कि और लेंगे। अरे बस आप बस कीजिए आप, है ना। अभी एक बच्चा और बचा, उसको भी तो दिलाना है। अगर पैसा खत्म हो गया तो उसको वो तो रोने लगेगा ना फिर। हाँ उसको भी तो दिलाना है हमें। चलिए चलिए चलिए। ओहो धीरे धीरे लेकर जा रहा है देखो बच्चा। वाह, चलिए हमको दिखाइए। अरे हाँ पुलिस का कार है ना। हाँ, चालू करते हैं इसे। अच्छा ठीक है, चालू कीजिए। अरे अरे भागो भागो भागो, पुलिस आ गई है। अरे तो चोर को पकड़ने जा रही है ना। अरे देखो दोस्तों कितना अच्छा है। अरे इसको रोक रहे हैं आप। अरे रोक कर तो ये पीछे की तरफ मुड़कर चलती है ना। हाँ देखिए देखिए, वाह। अरे ये तो कार का रिमोट में ठुक गया था। कितना बढ़िया कार रखा हुआ है यहाँ पर। ठीक है, इसको बंद कर लीजिए। हाँ हाँ देखिए दोस्तों, सबको बैठ कर दिखाइए चलाकर हमें, है ना। हाँ बैठ जाइए यहाँ पर ठीक से, और उसके बाद चलाइए। ये देखो दोस्तों, वाह। खरगोश और कछुए में रेस करवाते हैं। अच्छा खरगोश और कछुए में रेस कराएंगे आप। अरे यहाँ पर बंदर आ गए हैं। ओ माय गॉड, सारे बच्चे लोग तो डर रहे हैं। अरे जाने दीजिए इनको, जाने दीजिए। ए यू मंकी, गो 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 फास्ट। देखो एक और आ रहा है बड़ा वाला बंदर, देखो वहाँ पर। अरे रे रे, अरे आप डरिए मत, कुछ नहीं कहेगा आपसे। ए मंकी यू गो, आप जाइए। अरे नहीं नहीं, ऐसे नहीं, अरे काट लेगा। हाँ हाथ नहीं दिखाइए उसको, ये चला जाएगा धीरे धीरे। अरे बैठ रहा है, मुझे लगता है इसको भगाना पड़ेगा। ठीक है, अच्छा अच्छा, इसको भगाना पड़ेगा। देखिए देखिए, मैं इसको भगा रहा हूँ। भाग गया है ना, मैंने इसको कार से डरा दिया है, भाग गया है ये इस वाली कार से। हाँ बहुत बढ़िया। चलिए चलिए सब लोग बैठ जाइए और खिलौना का मजा लेते हैं सब लोग, है ना। अरे चालू हो जाओ खरगोश और कछुआ, रेस कराओ ना। ये देखो, अरे क्या हुआ इनमें, चल क्यों नहीं रहे ये। अच्छा अच्छा, देखो दोस्तों, अरे धीरे धीरे चल रहे हैं। अरे इनका तो बैटरी डाउन हो गया है थोड़ा थोड़ा, है ना। चलो इनको घर जाकर चार्जिंग करा कर ना फिर चलाना, फिर रेसिंग कराएंगे। ठीक है, सबसे बाद में इनको। ओके बंद कर दीजिए। ओह देखो दोस्तों, यहाँ पर तो और भी बहुत सारे खिलौने हैं अभी। बंदर मामा। अरे देखो दो दो बंदर मामा। अरे अभी तो ओरिजिनल वाला बंदर आया था ना वहाँ पर। अरे रे देखो देखो, इनके भैया आए थे अभी बड़े वाले। अरे बंदर मामा, आपके भैया आए थे अभी अभी, सारे बच्चों को डरा रहे थे। तुमको पता है, आपको कुछ बोलना चाहिए था उन्हें कि इनको डराना नहीं। चलो चलो चल कर दिखाओ हमें, चलो सबको चला कर दिखाओ दोनों बंदर मामा को। ये अरे बाप रे, देखो देखो, मेरे तो पैर के अंदर लगकर वापस चला गया है। ओह कितना शानदार है, दोनों की जोड़ी कितनी प्यारी है। पुपू पुपू। चलिए इनको घर ले जाकर के खेलेंगे, है ना इनसे। ठीक है ठीक है। डॉग है, बैटरीज नहीं है देखो। अच्छा अच्छा, बैटरीज नहीं है। हाँ, इसे धर लेते हैं। हाँ रख लीजिए, घर जाकर के बैटरी डालकर चलाएंगे हम लोग तो। ठीक है, और कौन सा वाला खिलौना है। पेड़। अरे बाप रे, पेड़ से क्या होता है। हम बात करेंगे इससे। बात करते हो आप। हाँ। अच्छा ठीक है, चालू करिए। अरे देखो देखो, डांस भी कर रहा है ये तो। ए यू मैन्स ब्लडी फूल इडियट, ए हेलो, शट अप। अरे ये मेरे को डांट रहा है ये। हाँ। अब मेरी कॉपी कर रहा है। अरे यार क्या कर रहे हो भाई, शट अप। चलो इसको बंद कर लो, ये तो बहुत बदतमीज है, हमें मेरी कॉपी कर रहा है। देखो देखो, अभी भी देखो देखो कैसे बोल रहा है। हाँ। ये गलत है ना ये इसको सही भाषा सिखा देना, ठीक है, अच्छे से बात करना। ये देखो, वाह पियानो। पियानो है। हाँ। अरे बाप रे, इसमें गाना बजाना होता है, आप बजा लेते हैं पियानो। हाँ। अच्छा, गाने की लहर निकालोगे ना आप इसके अंदर। अरे देखो दोस्तों, अरे नहीं, हाँ ये देखो देखो, अभी बजाएगा, देखो देखो, वाह। ओहो देखो कितने अच्छे से बजा रहा है, देखो। हाँ देखो देखो, बच्चे बजा रहे हैं गाना। ओह अरे वाह, ठीक है, बंद कर दीजिए अभी, है ना। बहुत बढ़िया है, चलिए चलिए। अरे और एक बचा है आपके पास, ये वाला ट्रक है ना। हाँ बहुत बढ़िया, चलिए इसको रख लीजिए। हम चला के
अच्छा चला कर दिखाओगे? अच्छा देखिए चलाकर कितनी स्पीड से चलता है। अरे बैठ जाओगे आप? अरे हो वाह, बहुत बढ़िया है ना। अच्छा इसको चलाकर दिखाइए कितनी तेज चलता है। देखिए देखिए, ओ माय गॉड, कितना बड़ा कंटेनर है ना। हाँ इसको रख लीजिए अपने पास में ना। ओके, अभी देखो दोस्तों, हमने 3 बच्चों को तो खिलौना दिला दिया है, लेकिन अभी एक बच्चा और बचा है जो बड़ा वाला है। चलिए आपका नाम क्या है बताइए सब बच्चों को। आकाश। आकाश, वो वाला आकाश? अरे बाप रे, देखो ये उसको बोल रहा है जहाँ पर बादल है ना उसको आकाश। अरे नहीं, आप धरती वाले आकाश हो है ना। आ जाओ आ जाओ, ठीक है ठीक है। सबसे पहले कौन सा वाला खिलौना लेंगे आप, हमें बताइएगा जरूर। अरे बाप रे, कितना बड़ा कार ले रहे हैं आप। अरे इससे को क्या करेंगे आप, ये तो बहुत स्पीड से चलता है, आप चला लेंगे इसे? अरे रे, ये ना दीवार पर भी चढ़ जाती है कार, दीवार पर भी चढ़ा कर दिखाएंगे हमें। चलो सब बच्चों को दिखाना, ठीक है। चलो सब बच्चे जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। ये बच्चा देखो कितना अच्छा अच्छा खिलौना ले रहा है आपके लिए, आप सभी को ये चलाकर दिखाएगा, है ना। ठीक है, जल्दी जल्दी प्यारे प्यारे बच्चों सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, ताकि और अच्छी अच्छी वीडियोस हम आपके लिए ला सके और आपके पास पहुँच सके, है ना। हाँ ठीक है, अपना सपोर्ट बनाए रखे ताकि हम और अच्छा अच्छा खिलौना लाएँ आपके लिए। हाँ देखो दोस्तों, आकाश बोल रहा है हम बहुत मेहनत से वीडियोस बनाते हैं, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए इनका चैनल सब लोग, ठीक है। अरे आपने कितना सारा खिलौना ले लिया है आकाश। अरे इतना सारा खिलौना कौन लेता है, आपने तो सारा दुकान ही उठा लिया है एक बार में। और देखो हाथ भर गए तो देखो पाँव से ले जाने लगा। ओह माय गॉड, ये क्या है, पागलपंती है ये तो। अगर टूट गया तो ट्रक दुकानदार मारेगा आपको। हो देखो देखो, चलिए बस कीजिए अब। अरे रहने दीजिए, देखो देखो देखो, ये बहुत गलत बात है आपकी। देखिए इतना सारा खिलौना हो गया, कब्जे में भी नहीं आ रहा, फिर भी ले रहे हैं आप। ओ माय गॉड, चलो चलो सबको दिखाएंगे, है ना। एक एक करके धीरे धीरे रख लीजिए, टूट ना जाए, है ना। अरे बाप रे, देखो तो सही, कितना सारा खिलौना कलेक्ट कर लिया है इस बच्चे ने तो। बहुत सुंदर बहुत सुंदर। अरे ये वाला कार तो आपने नहीं लिया था ना, टैंक ये वाला। ले लेते हैं, फिर भी ले लोगे आप? चलिए इसको भी ले लीजिए। चलो ये तो दुकान के बाहर रखा हुआ था ना। अरे ये देखो दोस्तों, ये है पुलिस की कार, इसके अंदर जा रहे हैं कैदी। देखो, अरे कितना बढ़िया बढ़िया चोरी है ना। गधा, अरे गधा भी कैदी है, और एक बियर है। अरे बियर भी है, बियर मीन्स भालू। ओहो, ये देखो जिराफ है, जेबरा है। जेबरा जेबरा, ओ माय गॉड, देखो हाथी। अरे जानवर को कौन पकड़ कर लेकर जाता है, तो पुलिस वाले पागल हो गए हैं क्या। देखो भालू को भी ले अरे भालू को तो आगे बैठा कर लेकर जा रहे हैं, देखो। ओ माय गॉड, ये भी चलती है तो देखो हाल रहे हैं ना। अरे देखो देखो देखो, कितना बढ़िया, ओ पलट गया है। चलिए इसको रख लेते हैं ना, ये तो बहुत मजेदार निकली। अभी कौन सा वाला खिलौना, अरे बिल्ली। हेलो। अरे ऐसे नहीं, देखो इसको ना, इसको दबाते हैं तब बोलती है सिट। हेलो, ओए ओए सिट। देखो इसके रैपट लग रहा है, देखो देखो, पकड़ो इसको पकड़ो, इसके रैपट मारोगे तो देखो। अरे रे रे रे, देखो देखो, इसके ना यहाँ पर दबाएंगे तो ये देखो इसके रैपट लगता है। अरे नहीं, अब तो कुछ नहीं हो रहा है इसको। चलो इसको बंद कर लेते हैं ना। ये बिल्ली बहुत हरामी है, सारा दूध पी जाती है हमारे घर का। हमारा घर का पी गई एक बार। अरे अरे रे, देखो देखो कितना बढ़िया कार है, हॉर्न दे रही है ये। अरे इसके अंदर कितना सारा गिलारी देखो घूम रहा है। अरे वाह, अगर कोई चीज आती है उसके सामने हट जाती है। हाँ देखो ये तो टकरा के वापस चली जाती है। वाह, ये खुद से पीछे हो जाती है ना। अरे रे, आप रिमोट से इसको क्या कर रहे हैं, धक्का लगा रहे हैं। चलिए इसको बंद करके रख लेते हैं हम लोग, है ना। ओके ओके गाइस, अभी देखो, ओ माय गॉड, ये क्या गन है। अरे बाप रे, देखो हाँ, इसके अंदर देखो कितना सारा बबल्स है ना। और देखो उसकी लाइटें भी। ओ लाइट है आगे, ये देखो रात में तो बहुत अमेजिंग दिखाई देती होगी इसकी लाइटिंग। वाह, देखो इसका साउंड, कितना सारा गोलियां निकल रहा है, डिशू डिशू, है ना। ओके ओके, आकाश रख लीजिए इसको। अरे देखो इनका तो टब भर जाएगा, ऐसा लग रहा है मुझे, इतने सारा खिलौना लिया है। हो रोबोट, अरे देखो दोस्तों, रोबोट के सर पे तो पंखा घूम रहा है, और देखो ये इधर उधर घूम रहे हैं। ओहो, क्या मस्ती से डोल रहे हैं। ओरे रे, ओरे गिर गए रोबोट भैया, गिर गए गिर गए। ओरे रोबोट भैया की टकला फूट गया। अरे ये रोबोट भैया कैसे गिर, ओ देखो देखो, 3 बार गिर गए। हाँ 3 बार गिर गए। रोबोट भैया चलना नहीं आता है आपको। अरे रोबोट भैया बढ़िया है वैसे तो। चलिए रोबोट भैया को रख लेते हैं ना। हाँ
वे। गिर जाते हैं, इनको चलना भी नहीं आया, छोटे हैं ना अभी। हाँ, जय। हाँ अरे देखो देखो दोस्तों, डंपर और क्या है, जेसीबी। हाँ देखेंगे आप लोग अभी। ये देखो दोस्तों, जेसीबी और डंपर। अरे कहाँ जा रहे हैं आप? मिट्टी बनना। मिट्टी भरने के लिए। अरे देखो दोस्तों, ये बच्चा तो मिट्टी भरने के लिए कहाँ पर चला गया। अरे रुको रुको, हम भी आ रहे हैं, रुक जाइए, हम भी तो आ रहे हैं। अरे देखो दोस्तों, यहाँ पर आ गया है ये बच्चा। ओहो, जेसीबी से मिट्टी को खोद कर आप डंपर के अंदर भरेंगे। ये देखो दोस्तों, ओ माय गॉड, कितना बढ़िया काम कर रहे हैं आप तो। अरे आप तो ऐसे बहुत सारा पैसा कमा लेंगे ना, घर घर मिट्टी पहुंचाएंगे, फिर उनके बदले में उनसे पैसा लेंगे। सब बच्चे आपको बहुत प्यार करते हैं, आप बहुत अच्छा काम जो करते हैं। ये देखो, वीडियो को लाइक कर देंगे। हाँ सब बच्चे वीडियो को लाइक कर दो, आकाश बोल रहा है। ठीक है दोस्तों, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना प्लीज। ओके चलो, डंपर लेकर चलते हैं हम लोग। ये देखो डंपर जा रहा है, वाह। ओह, यहाँ पर पलटेंगे ना इसको हम लोग। ये देखो यहाँ पर कितना सारा मिट्टी का ढेर लगा दिया है आकाश ने तो। चलो आकाश, घर चलते हैं। बहुत अच्छा मिट्टी भरा है आपने तो। ओह, ये क्या एक्सीडेंट हो गया है। अरे देखो दोस्तों, यहाँ पर डंपर पलट गया था, जेसीबी भी गिर गई थी, लेकिन इन्होंने फिर से संभाल लिया इसको। और ये देखो कितना सारा खिलौना कलेक्ट कर लिया है। अरे नहीं बेटा, अभी तो इनके पास खिलौना है, वही देख रहे हैं हम लोग। अरे देखो यहाँ पर टैंकर आ गया है, आर्मी वाला। ये तो लड़ाई करता है, आतंकवादियों को मारता है। ये देखो, अरे देखो इसकी बंदूक की नाल ऊपर हो गई है, यहाँ से देखो गोलियां निकलेंगी है ना। चलो इसको चलाकर देखते हैं क्या हुआ बेटा। अरे क्यों नहीं चल रहा, इसके अंदर सेल तो है ना रिमोट के अंदर। अरे सेल बाहर निकल गया था ना। अरे ठीक से डाल तो लीजिए पहले इसको। हाँ ठीक है। अरे ये देखो, अरे बाप रे, ओ माय गॉड, पीछे लो पीछे लो। अरे ये क्या कर रहे हो, जानवर मार दिया आपने। अरे देखो तोता भी मार दिया। अरे रे रे रे, अरे ऐसा मत कीजिए, ओ शिट। अरे देखो डायनासोर्स को मार रहा है। चलिए बाहर निकाल दिया, अच्छा किया आपने। यहाँ पर देखो कितने सारे जानवर को मार दिया। अरे रे देखो देखो, फिर से मार दिया। ओह नो, देखो एक हिरन को मार दिया है इसने तो। अरे रे रे रे, चलो ठीक है, इसको बंद करके रख लीजिए टैंकर। ये तो बहुत सारे लोगों को मार दिया है, जानवर भी मार दिए इसने तो। ये तो हाँ देखो देखो, इसके अंदर देखो बढ़ जाता है ना आदमी और उसको चलाता है फिर, है ना। ठीक है, चलो इसको बॉर्डर पर भेज देना, ठीक है। आतंकवादियों को मारेगा, देश की रक्षा करेगा, ठीक है। अच्छा अच्छा ठीक है। अरे ये देखो, ये कितना बढ़िया कार है। ओह माय गॉड, ये कैसे हो रहा है, ये देखो। अरे रे रे, ये कितना बढ़िया है। ये तो देखो कीड़े मकोड़ों की तरह सुकड़ रहा है। हाँ अभी चला। अरे रे, ये क्या, देखो ये तो ऊपर चढ़ रहा था। ओह माय गॉड, ये देखो, ओह शिट। अरे रे देखो देखो कैसे गोल गोल घूम रही है ये वाली कार तो। ओह ये, वाह कितना अच्छा है ना। अरे रे देखो देखो, ओह माय गॉड, ये कितना बढ़िया स्टंट करती है, देखो देखो देखो। अरे ठीक है आकाश, इसको रख लीजिए ना। ठीक है ठीक है। अरे पकड़ो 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 पकड़ो। अरे चोट मार दिया, देखो कपिल के तो चोट मार दिया है। ठीक है, आप सभी को खिलौना बहुत अच्छा अच्छा मिला ना। आर यू हैप्पी? सब लोग हैप्पी है ना? ओह वाह, ठीक है। चलिए सब लोग बाय कर दो बच्चों को। ओके बाय बाय।